दोस्तों, फजर की नमाज अदा करने वालों के लिए हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 बशारतें फरमाई हैं। पहली बशारत क्या है? हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तारीकियों में पैदल चलकर मस्जिद जाने वालों को क़यामत के दिन मुकम्मल नूर की बशारत दे दो। और हमारे नबी पाक का इरशाद है कि फजर की दोनों रकअतें यानी सुन्नतें दुनिया व माफिया से बेहतर हैं। और आपने फरमाया कि जो बंदा अपने घर से निकलकर मस्जिद की तरफ निकलता है, अल्लाह ताला उसे हर कदम पर 10 नेकियां देते हैं। और मस्जिद में बैठकर